कंपाउंड इन्वेस्टमेंट बकरी फार्मिंग के अंदर बेस्ट कैसे है। जो हजूर पाक ने कहा ना ये बरकत है, वो बरकत आपने समझनी है। यहाँ पे जरा इसको समझिएगा, ठीक है। आपने 25,000 रुपए आपके पास वापस आ गए। बिजनेस काउंट क्या करते हैं कि वो बिजनेस आपको पैसे कितनी जल्दी वापस कर रहा है। जितनी जल्दी वो बिजनेस पैसे आपको वापस करेगा वो फ्री का बिजनेस हो जाएगा, वो बेस्ट बिजनेस है। टाइम इसके अंदर कैलकुलेट होता है। अब आपके पास 25,000 रुपए आ गए, आपने कितने लगाए थे? 1.5 लाख रुपए। 25,000 रुपए आपके पास आ गए और अगला साल आ गया।